पन्नू आकिल में सक्खर मुल्तान मोटरवे पर ट्रक की कार को टक्कर। हादसे में एक खातून समेत 4 अफराद जाँ बहक जबकि एक खातून जख्मी हो गईं। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जराये के मुताबिक जाँ बहक अफराद का ताल्लुक रहीम यार खान से है। पन्नू आकिल में सक्खर मुल्तान मोटरवे पर ट्रक की कार को टक्कर। हादसे में एक खातून समेत 4 अफराद जाँ बहक जबकि एक खातून जख्मी हो गईं। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जराये के मुताबिक जाँ बहक अफराद का ताल्लुक रहीम यार खान से है।